हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल एक्सट्रीम जीके स्टडी पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सामान्य ज्ञान के टॉप 42 प्लस क्वेश्चंस हम देखेंगे, जो आपके आने वाले हर एग्जाम्स के लिए, स्पेशली जो रेलवे एसएससी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा ये वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या है, सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? एशिया। सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है। दूसरा क्वेश्चन है, पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? तो पानी का रासायनिक सूत्र होता है H2O। सही जवाब होगा H2O। तीसरा क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा एलेक्जेंडर ग्राहम बेल। टेलीफोन का आविष्कार किया था इन्होंने। चौथा क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखने वाले व्यक्ति का नाम क्या था? तो सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का नील आर्मस्ट्रॉन्ग। चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। पांचवा क्वेश्चन क्या है, लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा सरदार पटेल। सरदार पटेल को लौह पुरुष महापुरुष के नाम से जाना जाता है, सरदार पटेल को। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं, पानी को ठंडा करने पे वह किस रूप में बदल जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा बर्फ। अगला क्वेश्चन क्या है, सातवां नंबर, सूरज से हमें कौन कौन सी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो सूरज से हमें प्रकाश ऊर्जा और उष्मा ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन क्या है, आठवां नंबर, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी। हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल होता है। 9 नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय पेड़ किसे कहते हैं? बरगद को। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा बरगद। 10वां नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा गंगा डॉल्फिन। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। 11 नंबर क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा गलफड़ों। गलफड़ों की सहायता से मछली सांस लेती है। 12 नंबर क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकला था? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स? सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश। भारत में सबसे पहले सूर्य अरुणाचल प्रदेश में राज्य में निकलता है। 13 नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रगीत कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है वंदे मातरम। भारत का राष्ट्रगीत है। 14 नंबर क्वेश्चन क्या है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा फ्रेंड्स विटामिन सी। 15 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है चीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं 16 नंबर, किस दर्पण का दृष्टि क्षेत्र सबसे बड़ा होता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स? उत्तल दर्पण। अगला क्वेश्चन क्या है, 17 नंबर, राजा राम मोहन रॉय को किसने युग दूत कहा? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा सुभाष चंद्र बोस ने राजा राम मोहन रॉय को युग दूत कहा था। 18 नंबर क्वेश्चन होगा, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का भारत रत्न। 19 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा 1914। 20 नंबर क्वेश्चन है, भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था? सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का 1962। नेक्स्ट क्वेश्चन है 21 नंबर, कौन सा शहर झीलों का शहर कहलाता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा उदयपुर। उदयपुर शहर झीलों का शहर कहलाता है। हम देखते हैं अगला क्वेश्चन 22 नंबर, क्या है फ्रेंड्स, हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध ग्रह होता है।
तो सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का बुध। 23 नंबर क्वेश्चन है, भारत को स्वतंत्रता कब मिली थी? तो सही जवाब है 1947। अगला क्वेश्चन है 24 नंबर, पृथ्वी पर सबसे बड़ा जानवर कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा नीली व्हेल। पृथ्वी पर सबसे बड़ा जानवर नीली व्हेल है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा नीली व्हेल। 25 नंबर क्वेश्चन है, किस तत्व का रासायनिक प्रतीक O है? तो ऑक्सीजन तत्व है जिसका रासायनिक प्रतीक O होता है। 26 नंबर क्वेश्चन है, द डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी थी? इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स? जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर है, कौन सा ग्रह लाल ग्रह के रूप में जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा मंगल ग्रह। अगला क्वेश्चन है 28 नंबर, गुरुत्वाकर्षण बल की खोज किसने की थी? सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का न्यूटन। 29 नंबर क्वेश्चन है, कौन सा देश मध्य रात्रि के सूरज के नाम से प्रसिद्ध है? तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है नॉर्वे। नॉर्वे देश है जो मध्य रात्रि के सूरज के नाम से प्रसिद्ध है। सही जवाब है नॉर्वे। 30 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत की राजधानी क्या है? सही जवाब है नई दिल्ली। 31 नंबर क्वेश्चन है, फ्रांस की राजधानी क्या है? फ्रांस की राजधानी पेरिस है। सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का पेरिस। 32 नंबर क्वेश्चन क्या है, जंगलों में पेड़ों के बीच पनपने वाले पौधों को क्या कहते हैं? इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा फ्रेंड्स है वनस्पति। वनस्पति है इस क्वेश्चन का सही जवाब। 33 नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीवों और पौधों को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा जैव विविधता। जैव विविधता, पृथ्वी पर जितने भी विभिन्न प्रकार के जीवों और पौधों को इस नाम से जाना जाता है, जैव विविधता इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। 34 नंबर क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? इस क्वेश्चन का सही जवाब है भारतीय मोर। 34 नंबर क्वेश्चन का सही जवाब है भारतीय मोर। 35 नंबर क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? सही जवाब होगा गंगा। 36 नंबर क्वेश्चन है, जापान की मुद्रा क्या है? सही जवाब है इस क्वेश्चन का येन। जापान की मुद्रा येन होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 37 नंबर, सबसे हल्का गैस कौन सा है? हाइड्रोजन सबसे हल्का गैस होता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा हाइड्रोजन। 38 नंबर क्वेश्चन है, हमारे सौर मंडल में किस ग्रह का वायुमंडल सबसे घना है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 29 नंबर, पृथ्वी के वायुमंडल का अधिकांश भाग किस तत्व से बना है? सही जवाब है ऑक्सीजन। 40 नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त का शुद्धिकरण कौन सा अंग करता है? सही जवाब है गुर्दा। 41 नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसका माप है? सही जवाब होगा इस क्वेश्चन का दूरी का प्रकाश वर्ष माप है। यह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। 42 नंबर क्वेश्चन है, सापेक्षता का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? क्वेश्चन का सही जवाब होगा अल्बर्ट आइंस्टीन। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हमने टॉप 42 प्लस क्वेश्चंस इस वीडियो में आज की कवर किया है। आप सभी के लिए ऐसे ही वीडियो मैं डेली लाती रहूंगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।